ये जनाब साहब भी जहाज पे जाने लगे हैं। जैसे आप ये बाकी क्लिप्स बंद करने। तो राशिद भाई जी जी कौन सी गड्डी चाहिए थानू? राशिद भाई उल्टा काम है। ये आपको चप्पू दे दिया, बस चलाओ जी। चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी में चले गए जी। चेंज करा दो। सीधे जाओ सीधे। बड़ा मजा आया जी।